नमस्कार दोस्तों, आज हम हैं बिजनेसमैन मेरे दोस्त निरंजन जी के यहाँ। इनके वाइफ आशा जी जो कि आर्ट ऑफ लिविंग के टीचर भी हैं, पंचकुला में इनके यहाँ एक प्यारा सा तोहफ़ा इस अनबॉक्स करने जा रहे हैं। ये है कैंगन वाटर का SD501DX मशीन, ब्रांड न्यू मॉडल। निरंजन जी और इनकी फैमिली को बहुत बहुत बधाई। कैंगन वाटर की मशीन इनके परिवार को स्वास्थ्य प्रदान करे और बिजनेस बहुत सारी धनराशि प्रदान करे। थैंक यू।